आज हम मानेंगे स्विफ्ट डिजायर डीजल का इंजन जो कि हमारे पे खुला हुआ था सीज हुआ इसे कंप्लीट करेंगे आज हम। जो कि पहले ब्लॉक फेस करवा दिया, एडवेट फेस करवा दिया, अब धुलाई करेंगे उसकी। जो कि लड़का इंजन की सफाई में लग चुका है। आज इंजन ऐसे चमका देगा जैसे फिल्टर लगा के अपना चेहरा चमका दे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इंजन बांधने के बाद बांधने के बाद मिलेगा।